Hello students, this is Vivek from Shivjyoti Educational Group. So today we will start with the revision of chapter number 8, which is gravitation. Okay, so you have gone through the video of this chapter, and if you have not, then go through it and then go through this revision video, so that when you will do the question and answers, when you will do the numericals, it would be helpful for you. Okay, so in this chapter, I should remind you that two topics like Kepler's laws and acceleration due to gravity have been removed from your syllabus just for this particular session. Okay, so you need not to go through them, but if you have some applications related to them, then in numerical part you can just use their formulas directly. We'll discuss it. Okay, I have already discussed also some of the numericals with you, so we'll discuss it one more time. So for the first topic, these are the points to remember, like the most important points basically, which you need to understand, which you need to keep in mind. Okay, first point, Newton's law of gravitation. Now Newton's law of gravitation, you know that it is about the force between two masses when kept r distance apart. Like if this is m1, this is m2, and if these are kept r distance apart, then F, the force between them, would be gm1 m2 by r square. Okay, this is Newton's law of gravitation, gmm by r square, or gm1 m2 by r square, where m1 m2 are the masses, r is the distance between them, and this capital G is proportionality constant, or also known as universal gravitational constant. Okay, we have discussed the values and every detail about it. Okay, so just remember how you have to apply these, and it is just like you need to calculate the force between two masses, the gravitational force between two masses, then you need to use this Newton's law of gravitation. Okay, next thing is gravitational potential energy. Gravitational potential energy, we know that. What is gravitational potential energy? We discussed about it. It is negative of capital G into small m into capital M upon r. Okay, we discussed about it ke agar ek mass ko infinity se kisi ek particular point tak leke aana hai, to usme the amount of work done, the amount of work which is done in this process, like bringing a mass from infinity to any particular point, that would be termed as gravitational potential energy at that particular point of that body. Okay, so its ka formula hota hai negative of my gmm by r. Okay, great. Then we have satellite and its types. Now satellite and its types ka logic, first of all, satellite kya hota hai, you should understand what is a satellite. Satellite is basically any heavenly body which is revolving around a planet. Okay, any heavenly body which is revolving around a planet, ek planet ke aaspaas, ya ek let's say ek body jo kisi planet ke aaspaas revolve kar rahi hai continuously. Okay, so that would be termed as satellite. Okay, ye humne detail mein discuss kiya hai ki do type ke satellite hote hain. Do type ke kaun se satellites hote hain? Ek hota hai geostationary, isko parking satellite bhi bolte hain, geostationary या फिर पार्किंग सैटेलाइट. पार्किंग सैटेलाइट का मतलब क्या होता है? ये बेसिकली अर्थ के रेस्पेक्ट में फिक्स पोजीशन पर रहता है. जैसे जैसे अर्थ घूमती जाती है, ये भी घूमता जाता है. जैसे मान लो ये अर्थ है और ये एक इस पॉइंट पे यहाँ पे है, तो अगर अर्थ इस पॉइंट पे, इस अर्थ पे एक पॉइंट ले लें हम, तो अगर ये पॉइंट इधर खिसक जाएगा तो ये सैटेलाइट भी इधर खिसक जाएगा. ये पॉइंट इधर खिसकेगा तो ये सैटेलाइट भी इधर खिसक जाएगा. तो बेसिकली अगर कोई अर्थ से देखेगा तो उसे ये दोनों सेम डायरेक्शन में ही दिखेंगे, तो उसे ऐसा लगेगा कि ये जो सैटेलाइट है ये बेसिकली एक फिक्स पॉइंट पे है विद रिस्पेक्ट टू अर्थ, और इसका जो ऑर्बिट होता है वो होता है इक्वेटोरियल ऑर्बिट में ये ट्रैवल करते हैं, लाइक दिस. इक्वेटोरियल मतलब अराउंड द इक्वेटर. ओके, देन वी हैव नेक्स्ट एज पोलर सैटेलाइट. पोलर, पोलर को आप पोल्स से रिलेट कर सकते हो. पोल्स बेसिकली एक नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है. ओके, तो ये जो ऑर्बिट होता है इसमें ये पोलर सैटेलाइट रिवॉल्व करते हैं, एंड इनकी स्पीड्स एंड ऑल के बारे में डिटेल्स हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, सो यू कैन जस्ट गो थ्रू द वीडियो एंड यू विल गेट एवरीथिंग अबाउट इट. ग्रेट, सो दीज आर द टाइप्स ऑफ सैटेलाइट. अब सैटेलाइट की बात आई है, और सैटेलाइट अगर रोटेशन कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, तो बेसिकली वो रेवोल्यूशन कर रहा है. रेवोल्यूशन मतलब जैसे सर्कुलर मोशन होता है कि एक पॉइंट पे ही बार बार आ रहा है वो, तो बेसिकली एक रेवोल्यूशन वो कितनी देर में कर रहा है, दैट सिग्निफाइज द टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट. ये जो नेक्स्ट टॉपिक है, टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट. टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट, सो टाइम पीरियड का फॉर्मूला इज 2π√r/g. ओके, कि कितने टाइम में वो इस लेट्स से अगर डिस्टेंस अगर r है, रेडियस अगर r है प्लैनेट का,
तो कितनी देर में वो उसको कवर अप कर लेगा, दैट इज द टाइम पीरियड. ओके, नाउ टाइम पीरियड से रिलेटेड यू कैन अंडरस्टैंड, टाइम पीरियड है, आया है, यानी कि ये रिवॉल्व कर रहा है, तो ये किसी वेलोसिटी से भी तो रिवॉल्व कर रहा होगा. वी नॉट, वी ओ बोलते हैं हम इसको, विच इज नोन एज ऑर्बिटल वेलोसिटी. दिस इज एन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ऑर्बिटल वेलोसिटी. ऑर्बिटल वेलोसिटी मीन्स कि ये किस वेलोसिटी से उस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है. ओके, दैट वुड बी नोन एज ऑर्बिटल वेलोसिटी, वी नॉट. ठीक है, वी नॉट का फॉर्मूला एंड एवरीथिंग वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल, व्हाट इज इट. ओके, सो यू कैन जस्ट गो थ्रू द फॉर्मूला ऑफ इट. नेक्स्ट वी हैव एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट. एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट इज रिलेटेड. एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट मतलब अब एक सैटेलाइट रिवॉल्व कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है तो क्या हो रहा है, उसमें वेलोसिटी भी गेन कर रहा है एंड वो रिवॉल्व कर रहा है तो उसकी हाइट भी चेंज हो रही है. ओके, वो कंसिडरेबली कभी नीचे आ रहा है, कभी ऊपर जा रहा है, तो उसमें क्या क्या होगा, उसमें काइनेटिक एनर्जी भी होगी और पोटेंशियल एनर्जी भी होगी. तो टोटल एनर्जी जो होगी इट वुड बी दिस, काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी. और काइनेटिक एनर्जी कैसे कैलकुलेट होती है, हाफ एम वी नॉट का स्क्वायर, क्योंकि वी नॉट से ट्रेवल कर रहा है, तो ये निकल के आती है 1/2 कैपिटल जी एम एम बाय लेट से आर. ओके, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला अभी अभी हमने देखा, इट इज जी एम एम बाय आर विद अ नेगेटिव साइन. सो इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो यू विल गेट टोटल एनर्जी एज नेगेटिव ऑफ 1/2 जी एम एम बाय आर. ओके, तो ये हो जाएगी टोटल एनर्जी. नाउ दिस इज द टोटल एनर्जी. सो नेक्स्ट टर्म जो हमारी आ रही है बाइंडिंग एनर्जी. बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है, बाइंडिंग एनर्जी वो एनर्जी है लाइक इफ यू नीड टू रिमूव अ सैटेलाइट फ्रॉम इट्स पर्टिकुलर ऑर्बिट, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जितनी एनर्जी से वो रोटेट कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, उतनी एनर्जी उसको सप्लाई करनी पड़ेगी बट इन नेगेटिव डायरेक्शन. ओके, सो दैट्स व्हाई बाइंडिंग एनर्जी क्या हो जाता है, बाइंडिंग एनर्जी इज कंसिडर्ड टू बी नेगेटिव ऑफ दिस टोटल एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट. अब इसका अगर नेगेटिव कर देंगे तो वॉट विल यू गेट, हाफ ऑफ जी एम एम बाय आर. वैल्यू सेम आएगी, मैग्नीट्यूड सेम आएगा बट विदाउट द नेगेटिव साइन. ओके, सो दिस इज बाइंडिंग एनर्जी. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज एस्केप वेलोसिटी. अब एस्केप वेलोसिटी का मतलब क्या है, एस्केप वेलोसिटी एस्केप करने के लिए जो वेलोसिटी चाहिए, क्या एस्केप करने के लिए, अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स को अपोज करने के लिए. मतलब बेसिकली एस्केप वेलोसिटी इज दैट वेलोसिटी जिससे अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करेंगे तो पूरे अर्थ के सरफेस से, अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकल जाएगा एंड वापस भी नहीं आएगा. ओके, सो इसका भी फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है. एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला हमने देखा था, इट वॉज अंडर रूट 2gr. ओके, एंड इसका और ऑर्बिटल वेलोसिटी में क्या रिलेशन है ये भी मैंने आपको बताया था. ओके, इसमें से अगर रूट टू कॉमन ले लें तो हमारे पास बचेगा अंडर रूट जी आर. ओके, नाउ आई थिंक यू कैन रिलेट इट. सो जस्ट रिमेंबर व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन एस्केप वेलोसिटी एंड ऑर्बिटल वेलोसिटी. ओके, सो दीज आर द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, दीज वर द इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, एंड इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे करने हैं वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं. सो लेट्स डिस्कस सम ऑफ द क्वेश्चंस. सो इन योर एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स ओपन पेज नंबर 187 पेज नंबर पे यू हैव अ न्यूमेरिकल एग्जाम्पल 8.2. ओके, सो ये कह रहा है थ्री इक्वल मासेस ऑफ एम मास दैट इज एम के जी ईच आर फिक्स्ड एट द वर्टिसेस ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल एबीसी. ओके, नाउ वी नीड टू कैलकुलेट द फोर्स एक्टिंग ऑन मास 2m प्लेस एट इट सेंट्रॉइड. एक तो ये करना है, दूसरा फोर्स इफ द मास एट द वर्टेक्स ए इज डबल. तो ये डबल वाला तो आप कर लोगे, मैं एक नॉर्मल आपको बता देता हूँ कैसे करना है. यू कैन टर्न आउट द पेज, पेज नंबर 188 पे डायग्राम दे रखा है इसका. उसके लिए देखो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने एक्स और वाई एक्सिस बना लिया है डायग्राम में. मतलब इफ यू हैव वन मास ओवर हेयर लाइक दिस, सो वॉट दे हैव डन इज इट्स लाइक यहाँ पे अगर सेंट्रॉइड है जी, तो ए बी सी तीन पॉइंट्स हो गए. नाउ इन्होंने इन दो को ज्वाइन करा दिया एंड यहाँ पे एम मास प्लेस्ड है, यहाँ भी एम मास प्लेस्ड है, यहाँ भी एम मास प्लेस्ड है और यहाँ पे इट इज 2m. ओके, और ये डिस्टेंस 1 है, ये डिस्टेंस भी 1 है और ये डिस्टेंस भी 1 है. ओके, ये दिया हुआ है हमारे को. तो व्हाट वी नीड टू फोकस ऑन इज कि हम यहाँ पे एक डायरेक्शन बना लेते हैं. लेट्स से यहाँ पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच देते हैं विच वी कैन टेक एज एक्स एक्सिस एंड दिस इज वर्टिकल, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इसको हम वाई एक्सिस ले सकते हैं. इस डायरेक्शन के अलॉन्ग ही है ये वाली डायरेक्शन के अलॉन्ग. ठीक है, तो दिस वी आर टेकिंग एज वाई एक्सिस. ओके,
सो व्हाट वी नीड टू फाइंड आउट इज ये एंगल, जो ये वाला फोर्स, अब एक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, एक फोर्स इधर, एक फोर्स इधर, तो इन दोनों फोर्सेस के, ये जो नीचे और इधर लग रहे हैं, इनके हम कॉम्पोनेंट्स बना सकते हैं। हाउ? ये एंगल, ये जो इक्विलेटरल ट्रायंगल के में सिमेट्री की वजह से ये एंगल भी 30 डिग्री है और ये एंगल भी 30 डिग्री है। तो अगर ये एंगल 30 डिग्री है, ये वाला हॉरिजॉन्टल एंड ये वाली लाइन पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है, तो ये अगर 30 है तो ये भी 30 है। ओके, ये वाला एंगल भी 30 है। सो अब इस 30 को हटा देते हैं हम, जस्ट रिमेंबर कि ये वाला एंगल 30 है, दिस वन। सो इसके दो कॉम्पोनेंट्स आएंगे, लेट से यहाँ पे अगर ये फोर्स F2 है तो ये इधर एक आ जाएगा F2 cos थीटा और एक नीचे की तरफ आ जाएगा F2 sin थीटा। ठीक है, तो अगर इस फोर्स को डिफाइन करना है तो यू हैव द कॉम्पोनेंट्स ऑफ द फोर्स, ये I कैप में चलेगा, ये J कैप में चलेगा, और ये हो जाएगा आपका टोटल J कैप में ये वाला फोर्स, एंड यहाँ पे भी इट वुड बी, और हाँ ये ध्यान रखना ये नीचे की तरफ है तो ये माइनस J कैप में चलेगा। ओके, और ये ऊपर प्लस में है तो ये प्लस J कैप में चलेगा, एंड इधर भी यहाँ पे भी ये एंगल 30 डिग्री है, सो इसको हम F3 नाम दे देते हैं। तो एक कॉम्पोनेंट इधर आ जाएगा F3 cos 30 डिग्री और एक नीचे की तरफ अगेन आ जाएगा F3 sin 30 डिग्री। तो अगेन यहाँ पे तो ये X भी नेगेटिव है, ये माइनस I कैप में चलेगा, और ये Y भी नेगेटिव है तो माइनस J कैप में चलेगा। ओके, अब देखो आप फोर्सेज, इन्होंने फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम होगा, मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, जी स्मॉल m और 2m का मास है और डिस्टेंस इनके बीच में 1 है, दैट्स इट। ओके, 1 का स्क्वायर इज 1 बेसिकली। तो ये मैग्नीट्यूड वुड बी सेम बट डायरेक्शन का फर्क पड़ेगा। देखो पहला वाला g है वही j कैप में है, gb जो है उसमें दोनों, gb इधर वाला ये वाला, तो इसमें दोनों नेगेटिव कॉम्पोनेंट्स हैं। तो देखो माइनस आई कॉस थीटा और माइनस जे साइन थीटा, इस वाले में ये वाला कॉम्पोनेंट तो पॉजिटिव है बट ये नीचे की तरफ जा रहा है, तो देखो अगले वाले में माइनस जे कैप आ गया। ओके, सो दिस इज हाउ यू फाइंड आउट द रिजल्टेंट फोर्स जब आपको वेक्टर्स में दे रखा हो। ओके, बाकी रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं, वेक्टर्स में क्या रहता है, ये सब हम पिछले चैप्टर्स में बहुत अच्छे से कर चुके हैं, सो आई नीड नॉट टू एक्सप्लेन दैट। और अगर इफ यू हैव एनी इश्यूज यू कैन गो थ्रू द प्रीवियस वीडियोज एंड दैट वुड क्लियर योर डाउट्स अबाउट दैट। ओके ग्रेट, नेक्स्ट यू कैन ओपन पेज नंबर 192 पे, ये एग्जाम्पल 8.3 है। इट सेज दैट फाइंड द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अ सिस्टम ऑफ फोर पार्टिकल्स प्लेस्ड एट द वर्टिसेस ऑफ अ स्क्वायर ऑफ साइड एल, ऑल्सो ऑब्टेन द पोटेंशियल एट द सेंटर ऑफ द स्क्वायर। पहला क्या है, पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अ सिस्टम ऑफ फोर पार्टिकल्स प्लेस्ड एक स्क्वायर पे हैं, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। एंड देन उसके बाद व्हाट यू नीड टू फाइंड आउट, ऑल्सो ऑप्टेन द पोटेंशियल एट द सेंटर ऑफ द स्क्वायर। सेंटर ऑफ द स्क्वायर पे पोटेंशियल निकालना है और टोटल पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। देखो इसमें क्या किया है, इसमें स्क्वायर है, अब स्क्वायर यू नो ऑल द डिस्टेंसेज आर सेम बट एक डिस्टेंस होता है विच इज नॉट सेम, ये हमने इस बारे में पहले भी डिस्कस किया हुआ है। लाइक अगर स्क्वायर है, स्क्वायर के चारों एंड्स पे अगर हम कोई चीज पुटअप कर रहे हैं तो वॉट वुड हैपन इज, ओके, तो स्क्वायर में डायगनल भी आता है। सो जस्ट रिमेंबर दिस थिंग, अगर ये स्क्वायर है, इफ यू आर डिस्कसिंग अबाउट दैट कि ये स्क्वायर है, ओके, इसके चारों एंड्स पे कुछ मासेज हैं एंड वी नीड टू फाइंड आउट द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, तो इसमें ये भी हैं, डायगनल्स भी हैं। ओके ग्रेट, सो इनकी लेंथ इसने एल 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 और एल दे रखी है, तो डायगनल की लेंथ कितनी हो जाती है, रूट टू एल, जिनको इसमें कन्फ्यूजन हो, सो इट मीन्स यू आर लैकिंग एट योर मैथमेटिक्स। ओके, सो जस्ट फोकस ऑन दैट। अब इन्होंने क्या किया, देखो पहले इन्होंने चारों मासेस की वजह से आपस में पोटेंशियल एनर्जी निकाली। ओके, दैट इज देखो फर्स्ट वाला इज जी एम एम बाय आर होती है, तो एम और एम मींस ये देखो ये पूरा डायगनल है और ये दूसरा डायगनल है, बट पहले हमें इन दोनों मासेस के बीच में निकालनी पड़ेगी। यहां पे भी एम मास है, यहां पे भी एम मास है, यहां पे भी एम मास है और यहां पे भी एम मास है। ओके, तो पहले इन दोनों के बीच में निकालेंगे तो कितना आएगा, जी एम इंटू एम बाय लेट से इस डिस्टेंस को हम एल ही रखते हैं, तो एल आ जाएगा विद अ नेगेटिव साइन। ओके, तो ये क्या हो गया, माइनस जी एम स्क्वायर बाय एल। ओके, अब इन दोनों मासेस की वजह से भी क्या होगा, माइनस जी एम स्क्वायर बाय एल सेम हेयर, माइनस जी एम स्क्वायर बाय एल सेम हेयर, माइनस जी एम स्क्वायर बाय एल। ओके, बट इन दोनों की वजह से भी तो होगा कुछ पोटेंशियल, होगा कि नहीं होगा,
इन दोनों की वजह से भी तो पोटेंशियल एनर्जी होगी, तो क्या होगा इसमें, सिंपल डिस्टेंस चेंज हो जाएगा, माइनस जी एम स्क्वायर बाय रूट टू एल, दैट्स इट। देखो इसमें यही कर रखा है, आगे पढ़ो आप, माइनस फोर चार की वजह से, एक दो तीन चार की वजह से इस वाले में तो फोर आ गया, और दो डायगनल है तो इस वाले में टू आ गया, टू से इंटू करा दिया तो रूट टू कट जाएगा, ओके। सो वही किया हुआ है, देखो ध्यान से पढ़ो इसमें, डब्ल्यू इक्वल्स टू माइनस फोर जी एम स्क्वायर बाय एल माइनस टू, टू क्यों, क्योंकि दो डायगनल है, ओके ग्रेट। नेक्स्ट इन्होंने निकाला है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट द सेंटर, एट द सेंटर के लिए इन्होंने ये देखो वही यूज किया है कि सेंटर पे तो आर जो है वो कितना है, रूट टू एल बाई टू, रूट टू एल बाई टू क्यों, क्योंकि इस डायगनल का आधे पे सेंटर है, तो बेसिकली सेंटर पे निकालना है तो ये डिस्टेंस चाहिए, ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, पूरा कितना है सॉरी रूट टू एल बाय टू, ये डिस्टेंस यूज किया है इन्होंने। सो व्हाट वुड बी, व्हाट वुड इट कम आउट टू बी, जी एम बाय एल, बस इसमें चार पॉइंट्स हैं तो उसकी वजह से फोर इंटू किया हुआ, दैट्स इट, ओके ग्रेट। सो दिस वॉज अबाउट दिस न्यूमेरिकल, नाउ वी नीड टू डिस्कस अबाउट द टाइम पीरियड वाला न्यूमेरिकल। देखो इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, मैंने आपको पहले भी बोला हुआ है कि टाइम पीरियड से रिलेटेड चीज़ें आपको फॉर्मूले हैं जो याद रखने पड़ेंगे, पेज नंबर 195, ओपन पेज नंबर 195 पे एग्जाम्पल 8.6 देखो, इट इज टॉकिंग अबाउट वेइंग द अर्थ। नाउ वेइंग द अर्थ मीन्स व्हाट, पढ़ो, यू आर गिवन द फॉलोइंग डेटा, एक तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दिया हुआ है, रेडियस ऑफ अर्थ दिया हुआ है, और डिस्टेंस टू द मून भी दिया हुआ है, एंड टाइम पीरियड ऑफ द मून्स रेवोल्यूशन भी दिया हुआ है, वी नीड टू ऑब्टेन द मास ऑफ द अर्थ। नाउ मैंने आपको बताया है मास ऑफ द अर्थ कैसे कैलकुलेट होता है, मास ऑफ द अर्थ कैलकुलेट करना है, सो इसने ये भी बोला है ऑब्टेन द मास ऑफ द अर्थ इन टू डिफरेंट वेज। तो पहला तो सिंपल सा इसने किया हुआ है फॉर्मूला, जी का फॉर्मूला क्या होता है, स्मॉल जी का, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, स्मॉल जी इक्वल्स टू जी एम बाय आर स्क्वायर, तो इस फॉर्मूले से यू कैन इजीली कैलकुलेट एम, ओके। अब इसने दूसरा भी बोला है, दूसरे में देखो क्या है, देखो पेज नंबर 195 पे ऊपर देखो, इन्होंने टाइम पीरियड का फॉर्मूला यूज किया है, टाइम पीरियड के फॉर्मूले में टी इक्वल्स टू टू पाई अंडर रूट आर बाय जी बताया था मैंने आपको, तो उसमें इन्होंने स्क्वायर कर दिया उसका, ओके, एंड अकॉर्डिंगली ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको वीडियो में बोला था कि ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, मास कैलकुलेट करने के काम आएगा, देखो वही वाला एप्लीकेशन है, ओके। सो यू जस्ट नीड टू पुट इन द वैल्यूज एंड दैट्स इट, ओके ग्रेट। सो दिस वाज ऑल अबाउट ग्रेविटेशन, एंड सो व्हाट यू नीड टू डू इज प्रोसेस, पहले जो वीडियोस आपको भेजे गए हैं वो देखो, फिर ये रिवीजन वीडियो देखो, जस्ट गो थ्रू द क्वेश्चन जैसे जैसे मैंने समझाया है, एंड गो थ्रू द क्वेश्चन ऑफ द टेक्स्ट बुक एंड यू वुड बी इजिली एबल टू डू इट। फिर भी अगर दिक्कत आती है तो यू कैन आस्क देम इन द डाउट सेशंस, ओके, थैंक यू।